अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर जान मोहम्मद है। मैं ओशन मीट एंड कैटल फार्म में एज ए मैनेजर काम कर रहा हूँ। हमने 6 माह पहले जो है अमेरिकन इम्पोर्टेड काउज 200 इंपोर्ट की। शुरू में हम सिंपल मशीन्स के ज़रिए मिल्किंग कर रहे थे, जिसमें हमें बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस आती थी और लेबर वर्क ज़्यादा करना पड़ता था। हमने डेयरी सोल्यूशन से रब्ता किया, जिसने हमें आई मिल्क 600 के बारे में बताया। हमने वो इंपोर्ट किया इनके थ्रू, और उसके बाद इसकी ऑटोमेशन सर्विसेज के ज़रिए, जो कि ICAR, ऑटो क्लस्टर रिमूवर और ऑटोमेटिक इसकी CIP, और इसमें डिजिटल मीटर्स जो ऑटोमेटिकली हर काऊ का ID चेक करके वो नोट करते रहते हैं। हमें ज़रूरत नहीं पड़ती मिल्क नोट करने की। तो हम इसकी सर्विसेज से बहुत सेटिस्फाइड हैं। थैंक यू।